हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग। स्वागत है आपका हमारी आज की हिंदी की क्लास में। तो आज हम करेंगे हिंदी पाठ्य पुस्तक 4 का अध्याय 4, कदम का पेड़ कविता। तो आज हम करेंगे कदम का पेड़ एक कविता। अध्ययन से पूर्व, बिफोर स्टडी। तो बच्चों, आप यहाँ पे एक चित्र देख सकते हैं कि जहाँ पे एक बच्चा है जो कुछ सोच रहा है। आइए देखते हैं वो क्या सोच रहा है। क्या कहीं छुप जाऊं ताकि वो मुझे ढूंढने निकले, या फिर आज मुन्ना राजा बनकर अपनी सभी इच्छाएं पूरी करवाऊं। आज माँ के साथ क्या मस्ती करूं, आज फिर से दूध की मलाई चट कर जाऊं ताकि माँ सोचे कि मलाई फिर से कौन खा गया। तो बच्चों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक बच्चा है जो अपनी माँ के साथ जो है तरह तरह की शैतानियाँ या अटकेलियाँ करने की सोच रहा है कि माँ के साथ आज क्या मस्ती करूं, कि मैं कहीं छुप जाऊं कि वो मुझे ढूंढने निकले, या तो राज बेटा बनकर जो है अपनी सारी इच्छाएं मनवाऊं। इसी तरह के ख्याल जो है इस बच्चे के मन में आ रहे हैं। कक्षा में शिक्षक शिक्षिका चर्चा द्वारा बच्चों से ये जानने का प्रयास करें कि वो अपनी माँ के साथ खाली समय में किस तरह की अटकेलियाँ करते हैं। तो बच्चों, आप अपनी क्लास में डिस्कस करेंगे अपने टीचर्स के साथ, आप अपनी माँ के साथ किस तरह की अटकेलियाँ करते हैं, किस तरह की शैतानियाँ करते हैं खाली समय में। कविता परिचय, पोएम प्रीव्यू। बच्चे की प्रथम गुरु माँ ही होती है। कविता के माध्यम से माँ बच्चे के अनोखे रिश्ते के बारे में बताया गया है। तो बच्चों, हम क्या पढ़ेंगे इस कविता में कि माँ और बेटे का जो अनोखा रिश्ता होता है उसके बारे में पढ़ेंगे, और साथ ही ये भी हम जानेंगे कि जो बच्चे की प्रथम गुरु होती है वो माँ ही होती है। कठिन शब्द, डिफिकल्ट वर्ड्स। कदम, यमुना तीरे, बांसुरी, टहनी, विकल, आंचल, पसार कर, विनती, घबरा कर, ध्यान, हृदय, प्रार्थना, पत्तों। ये कदम का पेड़ अगर माँ होती यमुना तीरे, मैं भी उस पर बैठ कन्हैया बनता धीरे धीरे। ले देती यदि मुझे बांसुरी तुम 2 पैसे वाली, किसी तरह नीचे हो जाती ये कदम की डाली। तो बच्चों, यहाँ पे क्या कह रहा है बच्चा, अपनी जो है इच्छा जाहिर कर रहा है कि अगर यमुना के किनारे जो है कदम का पेड़ होता तो मैं भी क्या है धीरे धीरे कन्हैया बनता। कन्हैया बनने का मतलब कि उसी की तरह जो है बांसुरी बजाता और शैतानियां करता। ले देती यदि मुझे तुम बांसुरी वो 2 पैसे वाली, किसी तरह नीचे हो जाती ये कदम की डाली। वो कहता है कि अगर तुम मुझे वो 2 पैसे वाली बांसुरी दिला ही देती तो ये जो कदम की डाली है वो नीचे हो जाती। तुम्हें नहीं कुछ कहता पर मैं चुपके चुपके आता, उस नीची डाली से अम्मा ऊंचे पर चढ़ जाता। वहीं बैठ फिर बड़े मजे से मैं बांसुरी बजाता, अम्मा अम्मा कह बस्ती के स्वर में तुम्हें बुलाता। उसके बाद मैं क्या करता, वो जो नीची डाली होती है उसे पकड़कर मैं ऊपर चढ़ जाता। तो ऊपर चढ़कर जो है बड़े मजे से बांसुरी बजाता और बांसुरी की धुन में अम्मा अम्मा कहकर तुम्हें बुलाता। सुन मेरी बंसी को माँ तुम इतनी खुश हो जाती, मुझे देखने काम छोड़कर बाहर तक तुम आती। तुमको आता देख बांसुरी रख मैं चुप हो जाता, पत्तों में छिपकर धीरे से फिर बांसुरी बजाता। तो कहता है कि माँ जैसे ही तुम मेरी बांसुरी सुनती वैसे खुश हो जाती और बाहर मुझे देखने के लिए आती, और जैसे मैं तुम्हें देखता अपनी बांसुरी बजाना बंद कर देता और कहीं छुप जाता और फिर छुप के जो है फिर से बांसुरी बजाता। गुस्सा होकर मुझे डांटती कहती नीचे आजा, पर जब मैं ना उतरूं हंस कर कहती मुन्ना राजा। नीचे उतरो मेरे राजा तुम्हें मिठाई दूंगी, नए खिलौने माखन मिश्री दूध मलाई दूंगी। फिर क्या, अम्मा जो है गुस्सा हो जाती और वो मुझे क्या कहती कि नीचे आजा मेरे राजा बेटा, कि मैं तुझे क्या दूंगी, मिठाई दूंगी, नए खिलौने दूंगी, माखन मिश्री और दूध मलाई दूंगी। यानी कि नीचे उतारने के लिए जो है माँ उसे बहुत सारी जो है मिठाइयाँ, खिलौने और माखन देती या तरह तरह की चीजें देती।
मैं हंसकर सबसे ऊपर की टहनी पर चढ़ जाता, एक बार कह माँ पत्तों में वहीं कहीं छिप जाता। बहुत बुलाने पर भी माँ जब मैं न उतर कर आता, तब माँ हृदय तुम्हारा बहुत विकल हो जाता। फिर मैं क्या करता, मैं हंसकर जो है वहीं कहीं ऊपर टहनी पर चढ़ जाता और फिर से तुम्हें माँ बुलाकर छुप जाता पत्तों में। और तुम्हारे बहुत बुलाने पर भी जब मैं नहीं आता तो तुम्हारा हृदय क्या हो जाता, विकल हो जाता। तुम आंचल पसार कर अम्मा वहीं पेड़ के नीचे ईश्वर से कुछ विनती करती बैठे आंखें नीचे। तुम्हें ध्यान में लगा देख मैं धीरे धीरे आता और तुम्हारे फैले आंचल के नीचे छिप जाता। फिर तुम क्या करती, फिर तुम जो है अपनी जो है आंचल को पसार कर वहीं बैठ जाती और ईश्वर से विनती करती, प्रार्थना करती। फिर क्या, मैं धीरे धीरे आता और तुम्हारे बिछे हुए आंचल में जो है छुप जाता। तुम घबराकर आंखें खोलती फिर खुश हो जाती जब अपने मुन्ना राजा को गोदी में ही पाती। इसी तरह कुछ खेला करते हम तुम धीरे धीरे, माँ कदम का पेड़ अगर ये होता यमुना तीरे। फिर क्या होता, तुम धीरे धीरे अपनी आंखें खोलती और तुम मुझे जो है अपने आंचल में देखकर, गोदी में देखकर खुश हो जाती और हम ये सब कुछ खेला करते अगर माँ कदम का पेड़ होता यमुना तीरे। अगर कदम का पेड़ जो यमुना किनारे होता तो हम ऐसे खेल खेला करते। तो बच्चों, इस कविता को लिखा है सुभद्रा कुमारी चौहान ने। कविता का सारांश, समरी ऑफ द पोएम। In the poem by Subhadra Kumari Chauhan, the narrator imagines a playful scene if there were a kadam tree by the Yamuna river. The narrator envisioned himself climbing the tree and playing a flute like a Lord Krishna. His mother, upon hearing the flute, would be delighted and come out to see him. Despite her initial scolding, she would eventually coax him down with promises of sweets and toys. The child playfully hides and makes his mother anxious, only to reveal himself later and bring her joy. The poem beautifully captured the playful and affection bond between a mother and child, set against the backdrop of the mythical, idyllic setting. तो बच्चों, हमने इसमें क्या देखा? इसमें एक बच्चा है जो कन्हैया की तरह, यानी कि भगवान कृष्ण की तरह जो है शैतानियां करना चाहता है, अपनी माँ के साथ जो है खेलना चाहता है। और इस कविता में साथ ही माँ और बच्चे का जो बॉन्ड है, उनका जो रिश्ता है वो भी बताया गया है। उसको बताने के लिए उन्होंने किसका एग्जाम्पल दिया है? लॉर्ड कृष्णा का, क्योंकि वो लॉर्ड कृष्णा भी जो है ऐसे ही खेला करते थे अपनी माता के साथ। शब्दार्थ, वर्ड मीनिंग। तीरे, किनारे, रिवर बैंक। सार कर, फैला कर, एक्सपैंडिंग। विनती, प्रार्थना, रिक्वेस्ट। टहनी, शाखा, डाली, ब्रांच। विकल, व्याकुल, एंशियस। उच्चारण करें, प्रोनाउंस। आंचल, हंसकर। घबरा कर, हृदय। ध्यान, कदम। पत्तों, शहनाई। अभ्यास, एक्सरसाइज। जरा बोलिए, स्पीकिंग स्किल्स, यानी कि हमें बोलकर उत्तर देने हैं। प्रश्न 1, दिए गए प्रश्नों के उत्तर बताइए। आंसर द गिवन क्वेश्चंस। हमें क्या करना है? क्वेश्चंस का आंसर देना है बोलकर। क, कविता में बच्चा क्या बनने की बात कर रहा है? कविता में बच्चा कन्हैया बनने की बात कर रहा है। ख, कविता में माँ बच्चे को क्या क्या देने की बात कर रही है? कविता में माँ बच्चे को जो है मिठाइयाँ, नए खिलौने, माखन, दूध, मलाई देने की बात कर रही हैं। ग, कविता में किसका हृदय विकल हो जाता है? कविता में माँ का हृदय विकल हो जाता है। ख, कविता में किस नदी के किनारे की बात की जा रही है? कविता में यमुना नदी के किनारे की बात की जा रही है। जरा लिखिए, राइटिंग स्किल्स। प्रश्न 2, दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। राइट द आंसर्स टू द गिवन क्वेश्चंस, यानी कि हमें लिखकर जवाब देने हैं। क, बच्चा किसे बुला रहा है और क्यों? बच्चा अपनी माँ को बुला रहा है और किस लिए बुला रहा है? खेलने के लिए बुला रहा है। एक तरह से वो छुप रहा है ताकि उसकी माँ उसे ढूंढे। ख, बच्चा क्या बनने की बात कर रहा है? बच्चा कन्हैया बनने की बात कर रहा है।
ग, कविता का मुख्य भाव क्या है? कविता का मुख्य भाव ही ये है कि इसमें माँ और बेटे के जो है रिश्ते को दिखाया गया है, उनके जो बीच में संबंध है, बॉन्ड है, उसको दिखाया गया है। प्रश्न 3, कविता की रिक्त पंक्तियों को भरिए, फिल इन द ब्लैंक्स इन द पोयम। तो बच्चों यहाँ पे क्या है, यहाँ पे पोयम्स में से कुछ लाइंस दी गई हैं। आप पोयम में से इन लाइंस को ढूंढेंगे और जो यहाँ पे नहीं है उसे लिखेंगे। जैसे क, तुम आंचल डैश आंखें नीचे, तुम आंचल पसार कर वहीं पेड़ के नीचे, ईश्वर से कुछ विनती करती आंखें नीचे। तो बच्चों जो मैंने लाइन बोली है, इसी तरह से आपको बाकी की लाइंस भी ढूंढनी है और लिखनी है। प्रश्न 4, उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए। मार्क द करेक्ट ऑप्शन विद अ चेक मार्क। क, प्रस्तुत कविता के रचयिता हैं महादेवी वर्मा, सुभद्रा कुमारी चौहान, अमृता प्रीतम या रामचंद्र शुक्ल। सुभद्रा कुमारी चौहान। ख, कविता में किस पेड़ के विषय में बात की गई है? आम का पेड़, जामुन का पेड़, कदम का पेड़ या बरगद का पेड़। तो सही जवाब है कदम का पेड़। ग, कविता में बच्चा क्या बनने की कल्पना करता है? कन्हैया, मुन्ना, राजा या ताकतवर। तो सही जवाब है कन्हैया। जरा सोचिए, क्रिटिकल थिंकिंग। प्रश्न 5, यदि आप इस कविता में बच्चे की जगह होते तो आप अपने मन के किस भाव की कल्पना करते? सोचकर बताइए। If you were in the place of the child in this poem, what emotion would you imagine in your mind? Think and describe. तो बच्चों आपको सोचना है और बताना है कि अगर आप इस बच्चे की जगह होते तो आप किस तरीके का इमोशंस जो है अपनी माँ के साथ प्रकट करते या किस तरह की बातें करते, क्या सोचते आप? आपको ये चीजें सोचनी है और बतानी है। प्रश्न 6, यदि आप घर में शरारत करते हैं तो आपकी माँ और आपके बीच होने वाले संवाद को लिखिए। If you create mischief at home, write the dialogue between you and your mother. तो बच्चों आपको क्या करना है, आपको डायलॉग्स लिखने हैं यहाँ पे। जब आप अपने घर में अगर कुछ शरारत कर देते हो तो आपकी माँ और आपके बीच किस तरह की बातें होती हैं। जैसे कि माँ, बेटा राहुल ये खिलौना कैसे टूट गया? बेटा या बेटी, माँ ये खिलौना मैंने नहीं, ये तो आंचल ने तोड़ा है। या फिर जो भी आपका फ्रेंड है या छोटा भाई हो। माँ, अच्छा वो कैसे तोड़ सकता है भला, वो तो इतना छोटा है। बेटा, माँ वो छोटा तो बहुत है लेकिन बहुत जिद्दी है, रो रो कर अपनी सारी बातें मनवा लेता है। माँ, हाँ लेकिन मुझे तेरी बात पे भरोसा नहीं है, तू ही शैतान है। तो आप इस तरह की जो है कन्वर्सेशन यहाँ पे लिख सकते हैं, क्योंकि हम बहुत सारी एक्टिविटी हैं जो करते हैं और दिन भर अपनी माँ से कुछ न कुछ चीज़ों पे डांट खाते हैं या फिर कोई सबक सीखते हैं। माँ कभी आपको डांटती है, कभी प्यार से समझाती है। तो आप उन्हीं सारी बातों को छोटी छोटी लाइंस में यहाँ पे लिखेंगे। जरा भाषा पर गौर कीजिए, लैंग्वेज स्किल। प्रश्न 7, प्रस्तुत कविता से लिए गए शब्दों के समानार्थी शब्द बताइए। Provide synonyms of the word taken from the given poem. तो बच्चों हमें क्या बताने हैं, समानार्थी शब्द बताने हैं। जैसे कि क, आवाज, स्वर, ध्वनि, ध्वनि। ख, प्रार्थना, विनती, अनुनय। ग, व्याकुल, बेचैन और चिंतित। घ, बंसी, मुरली, बांसुरी। प्रश्न 8, मूल धातु से क्रिया शब्द लिखकर वाक्य रचना कीजिए। राइट एक्शन वर्ड्स वर्ब्स फ्रॉम द रूट
वर्ड्स एंड क्रिएट सेंटेंसेस। तो बच्चों यहाँ पे क्या है, कुछ धातु दे रखे हैं जिससे हम क्रिया शब्द लिखेंगे और वाक्य बनाएंगे, जैसे कह, कहकर, कह, कह, यहाँ होगा कहकर। तो आप इसका वाक्य बना सकते हैं, उसने मुझे राहुल कहकर पुकारा। ख, छिप, तो छिप का होगा छिप कर। तो आप लिख सकते हैं, कन्हैया पत्तों के पीछे छुपकर माँ को पुकार रहा था। ग, हंस, हंस का होगा हंसकर। तो उसने हंसकर मुझे जवाब दिया। तो आप लिख सकते हैं, उसने मुझे हंसकर देखा। प्रश्न 9, दिए गए वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए। करेक्ट द गिवन सेंटेंसेस एंड रीराइट देम। तो बच्चों यहाँ कुछ सेंटेंस दे रखे हैं, वाक्य दे रखे हैं जो कि उलट पुलट लिखे हुए हैं, जिनके शब्दों को हम इन्हें वापस जो है क्रम में लिखेंगे। क, हृदय बहुत विकल हो तब माँ तुम्हारा जाता। तो बच्चों इसका होगा, तब माँ हृदय तुम्हारा बहुत विकल हो जाता। ख, घबरा कर खोलती तुम खुश फिर आंख जाती हो। तो बच्चों इसका होगा, तुम घबरा कर आंख खोलती फिर खुश हो जाती। तो बच्चों ये होगा इसका सही वाक्य। प्रश्न 10, सही मिलान कीजिए, मैच करेक्टली। तो हमें क्या करना है, मिलान करना है। क, नीचे, नीचे। ख, आता जाता। ग, आजा राजा। घ, वाली डाली। ड़, तीरे धीरे। तो बच्चों इस तरह करेंगे आप, मैच द फॉलोइंग। जरा रचनात्मक कार्य कीजिए, क्रिएटिव स्किल्स। प्रश्न 11, बाल जीवन में सभी किसी न किसी तरह का हट करते हैं। आप अपनी माँ से किस प्रकार की हट करते हैं, इस विषय पर लिखकर बताइए। Everyone exhibits some kind of stubbornness in childhood. What kind of stubbornness do you show to your mother? Write on this topic.
तो बच्चों आपको क्या है इस टॉपिक पर लिखना है कि आप अपनी माँ से किस तरह का जिद करते हैं। कुछ खाने की जिद या किसी कपड़े की जिद, या आपने की हो किसी सामान की जिद, किसी खिलौने की जिद या कहीं जाने की जिद। तो बच्चों इसी तरह के हम बहुत सारी जिद हैं जो अपने बचपन में करते हैं। आप कौन सी जिद करते हैं और उसमें आपने कैसे किस तरह से जिद की, आप जो है कुछ लाइंस उसके बारे में लिखेंगे। प्रश्न 12, सुभद्रा कुमारी चौहान की जीवनी अपने शब्दों में लिखिए। राइट अ बायोग्राफी ऑफ सुभद्रा कुमारी चौहान इन योर ओन वर्ड्स। तो बच्चों जो सुभद्रा कुमारी चौहान हैं वो राइटर हैं इस कविता की, और उन्होंने और भी जो है कविताएं लिखी हैं। आप इनके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करेंगे और कुछ लाइंस में इनके बारे में यहाँ बताएंगे। जीवन कौशल एवं मूल्य परक प्रश्न, लाइफ स्किल्स एंड वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन। प्रश्न 13, प्रस्तुत कविता कदम का पेड़ में मातृत्व भाव को सर्वोपरि रखा गया है। आप अपने जीवन में मातृत्व भाव को कब अपनाएंगे? इन द प्रेजेंटेड पोएम कदम ट्री, the feeling of motherhood is given the highest importance. When will you adopt the feeling of motherhood in your life? तो बच्चों ये जो हमने कविता पढ़ी इसमें मदरहुड यानी कि मातृत्व की जो भाव है, माँ या ममता का जो भाव है उसको ही जो है सर्वश्रेष्ठ रखा गया है, उसको प्रायोरिटी दी गई है। तो बच्चों आपको ये सोच कर लिखना है कि आपके अंदर या आप कब अपने जीवन में ममता के भाव को अपनाएंगे, यानी कि दूसरों को प्यार करेंगे और उनका सम्मान करेंगे, उनका ख्याल रखेंगे। आप ऐसा कब करेंगे ये आपको यहाँ लिखना है। तो बच्चों इसी के साथ हुआ आपका ये पार्ट पूरा। मिलते हैं अगली क्लास में।